तो दोस्तों सब्सक्राइब करें ज्ञान मंच को और प्रेस करें इस बेल आइकन को। जब भी मेरा नया वीडियो आएगा तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ज्ञान मंच में। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ क्या रैम बढ़ाने से आपका कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल ज़्यादा फास्ट वर्क करेगा। क्योंकि दोस्तों आजकल जो भी कोई मोबाइल परचेस करता है या फिर लैपटॉप भी परचेस करता है वो अधिकतर उसका रैम का देखता है कि उसमें कितना ज़्यादा रैम है, और सब लोग यही सोचते हैं कि जितना ज़्यादा रैम रहेगा उतना ही मोबाइल या फिर लैपटॉप या फिर कंप्यूटर उतना ही फास्ट वर्क करेगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को पूरा आप देखिएगा तब खुद ही पता चल जाएगा क्या रैम बढ़ाने से आपका मोबाइल, लैपटॉप, पीसी ये सब ज़्यादा फास्ट वर्क करते हैं। तो बिना समय गवाते हुए चलिए देखते हैं। तो दोस्तों आज के डेट में कोई भी नया मोबाइल को कोई परचेज करने जाता है तो अधिकतर लोग यही देखते हैं कि उसमें रैम कितना है। तो दोस्तों वो लोग सोचते हैं कि जितना ज़्यादा रैम रहेगा उतना ही ज़्यादा आपका मोबाइल फास्ट वर्क करेगा। तो दोस्तों ऐसा कोई बात नहीं है, क्योंकि रैम के साथ साथ उसका प्रोसेसर भी उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग रहना चाहिए। फॉर एग्जांपल आपने अपने डेस्कटॉप में 8 GB का रैम लगाया है बट उसका प्रोसेसर पुराना वाला है, तो दोस्तों जितना GB आप रैम लगाएंगे उतना ही स्ट्रांग आपको प्रोसेसर भी लगाना पड़ेगा। और दोस्तों आज के डेट में अधिकतर मोबाइल कंपनीज ये करती हैं कि अपने मोबाइल में जो भी नया मोबाइल लॉन्च करते हैं उसमें तो दिखा देते हैं इसमें 4 GB का रैम है, 3 GB का रैम है, और अधिकतर लोग यही सोच लेते हैं कि इसमें इतना ज़्यादा रैम है तो आपका मोबाइल भी बहुत अच्छा वर्क करेगा। बट उसमें वो लोग उतना अच्छा प्रोसेसर नहीं लगाते हैं, जिसके बाद कुछ दिनों के बाद वो मोबाइल लैग करने लगता है। और दोस्तों जितना आप लोग सोचते हैं उतना अच्छा वर्क नहीं कर पाएगा। भले उसमें 4 GB का रैम लगाओ लेकिन प्रोसेसर अच्छा नहीं होगा तो फ़ोन आपका लैग करेगा। तो दोस्तों मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाता हूँ कि रैम के साथ साथ प्रोसेसर क्यों इंक्रीज करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल एक छोटा सा पार्क है और उस पार्क में आपने एक फुटबॉल प्लेयर को बुलाया, और दोस्तों फुटबॉल प्लेयर काफ़ी इंटरनेशनल लेवल का प्लेयर है। तो दोस्तों जितने बार भी बॉल को किक करेगा उतने ही बार बॉल पार्क के बाहर जाके गिरेगा, ना कि पार्क के अंदर। और जितने बार बॉल बाहर जा रहा है वो सब फाउल काउंट हो रहा है। तो दोस्तों यहीं पे आप सोचिए, जो प्लेयर है उसे रैम समझिए और जिस पार्क में वो खेल रहा है उसे प्रोसेसर समझिए। आपने रैम तो अच्छा खासा लगा दिया लेकिन जिस फील्ड में वो काम कर रहा है वो प्रोसेसर वो तो बहुत छोटा है उसके लिए, जो भी वो काम कर रहा है सब वेस्ट जा रहा है। तो दोस्तों वो आपका कोई भी काम में नहीं आएगा और आपके कंप्यूटर को उतना ही स्लो रखेगा जितना वो पहले था। तो दोस्तों इसी वजह से अब उसको और भी आसानी से मैं आपको समझाता हूँ। जो फुटबॉल प्लेयर था उसे हम लोग अब एक बड़े स्टेडियम में लेके जाते हैं, फुटबॉल के स्टेडियम में। अब उसको उस फुटबॉल के स्टेडियम में खिलाएंगे तो दोस्तों इस बार जितना भी वो खेलेगा उस सब बॉल स्टेडियम के अंदर गिरेगा, ना कि स्टेडियम के बाहर। तो दोस्तों इसके लिए वो उसका पॉइंट मिलेगा, ना कि फाउल। तो दोस्तों सेम केस हियर, आप जब भी रैम बढ़ा रहे हैं तो उसके साथ प्रोसेसर भी उतना ही बढ़ाइए, तो आपका जितना भी काम करेंगे सब आपको बेनिफिट होगा, ना कि वेस्ट। और दोस्तों एक और बात, आज के डेट में ये हो रहा है कि गेम खेलने के लिए, हाई ग्राफिक्स गेम खेलने के लिए बहुत लोग अपने कंप्यूटर में 32 GB 64 GB तक का रैम लगा देते हैं, जिसके बाद वो लोग सोचते हैं कि उनका गेम बहुत स्मूथली काम करेगा। बट दोस्तों यहाँ पे उनका 8 GB या फिर 16 GB तक का रैम से काम हो सकता है। जो 32 GB या 64 GB का जो रैम लगा रहे हैं उस सब वेस्ट जा रहा है, उनका वो कोई यूज़ ही नहीं कर पाते हैं, क्योंकि आज अभी तक इतना अच्छा प्रोसेसर नहीं निकला है कि उनका 32 GB या फिर 64 GB तक का रैम यूज़ कर सके। वो तो उसका 16 GB यूज़ करता होगा या फिर 8 GB यूज़ करता होगा, और जो वो 32 GB या फिर 64 GB का रैम लगाते हैं वो सब वेस्ट जाता है। तो दोस्तों आपको समझ ही में आ गया होगा कि बस रैम बढ़ाने से आपका कंप्यूटर स्मूथ वर्क नहीं करेगा, फिर आपका मोबाइल भी स्मूथ वर्क नहीं करेगा। उसके साथ साथ उतना ही स्ट्रॉन्ग उसका प्रोसेसर भी होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और दोस्तों मैं इस तरह के नए नए वीडियो लेके आती रहता हूं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए बाय बाय।